तो दोस्तों आपने हाल ही में देखा होगा कि जहरीली कफ सिरप के पीने से कई राज्यों में बच्चों की मौतें हो रही है। ये जो कफ सिरप है, कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप, जो काफ़ी जहरीली है, जिसका जो फैक्ट्री है वो तमिलनाडु में है और एमपी में 16 बच्चों की मृत्यु की रिपोर्ट आई है, जिसमें 11 की पुष्टि हो पाई है। तो ये जो कंपनियां वाले हैं जो जहरीली दवाइयाँ बना के लोगों की जानों को नहीं समझ रहे हैं, मानवता को नहीं समझ रहे हैं, तो ऐसी सफलता, ऐसी पूंजी को कमाकर क्या फ़ायदा, जिसमें इंसान का गला घोट कर आप सफल हो गए हो या पैसे कमाए हो, क्या फ़ायदा उसका।